हाय गाइस, स्वागत है आपको कल्याण चाट यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज आप सभी के लिए लाया हूँ सोने की चिड़िया। 9 फरवरी सोमवार के दिन रहेगा। कल्याण डोमना बाजार के लिए चलेगा दोस्तों। अंक रहेगा 950। 3 अंकों टीसी साइड में पैनल, एमपी पैनल, सीपी पैनल। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।